अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है मुर्दा खाना और शैतानी राज। कश्मीर के एक दूर दराज पहाड़ी इलाके में एक कदीम अस्पताल था। यह अस्पताल कई दहाइयों से कायम था और इसकी इमारत काफ़ी पोसीदा और खस्ता हाल हो चुकी थी, मगर इसके अंदर का एक हिस्सा यानी मुर्दा खाना हमेशा से ही लोगों की नज़रों से ओझल रहता था। मकामी लोग कहते थे कि इस मुर्दा खाने में कुछ ऐसी कुव्वतें हैं जो इंसान की पहुंच से बाहर हैं, और यहाँ कई ऐसी पुरअसरार आवाज़ें और वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं जो किसी को यकीन दिलाने के लिए काफ़ी हैं। ये कहानी है हसन की, जो मुर्दा खाने में रात के वक्त गार्ड की ड्यूटी देता है। हसन एक मेहनती और दिलेर शख्स था जो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए छोटी नौकरियां करता था। इसने मुर्दा खाने में रात को गार्ड बनने की पेशकश कबूल की थी, क्योंकि वो समझता था कि ये महज एक मामूली काम है और इसमें कोई ख़तरा नहीं है। वो हमेशा सोचता था कि जो कहानियाँ लोग सुनाते हैं वो महज अफसाने हैं। लेकिन एक रात इसकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा वाक़या पेश आया जो इसके दिलो दिमाग को हिला देगा, और वो कभी भी इन पुरअसरार कहानियों को मामूली नहीं समझेगा। एक रात हसन मुर्दा खाने के दरवाजे के सामने खड़ा था। वो बिल्कुल तन्हा था और अस्पताल के बाकी हिस्सों की तरह यहाँ भी सन्नाटा छाया हुआ था। हवा में एक सर्द लहर थी जो इंसान के दिल में खौफ की लकीरें डाल देती थी। वो मुर्दा खाना के अंदर झांकने के लिए दरवाज़ा खोलता है। अंदर का मंजर बहुत पुरअसरार और गमगीन था। टूटे फूटे ताबूतों की कतारें, छत से लटकने वाली बोसीदा टूटी हुई लाइट्स और एक अजीब सी भीनी सी खुशबू जो कभी मिट्टी की तो कभी खून की महसूस होती थी। हसन आगे बढ़ता है और अचानक एक जोर की आवाज़ सुनाई देती है, जैसे कोई चीज़ ज़मीन पर गिरकर टूट गई हो। हसन चौंक कर आवाज़ की सिमत में देखता है, लेकिन इसके सामने कुछ नहीं था। इसने दिल को तसल्ली दी और दोबारा काम पर लग गया। इसी दौरान एक ताबूत की तरफ इसकी नज़र गई जो मामूल से हटकर खुला हुआ था। ये ताबूत किसी एक मुर्दा शख्स का नहीं था, बल्कि बहुत पुराना और धुंधला ताबूत था। हसन की नज़रें इस पर जमी रह गईं। इसे कुछ अजीब सा महसूस हुआ, जैसे इस ताबूत में कुछ छुपाया गया हो। वो ताबूत के करीब पहुंचता है और अचानक इसके अंदर से एक आवाज़ आती है, हसन, तुम यहाँ क्यों आए हो? हसन का दिल तेजी से धड़कने लगता है। वो फौरन ताबूत के करीब से पीछे हटता है और नज़र घुमाकर इसकी आंखों की लकीरें खोलता है, लेकिन इसके सामने ताबूत दोबारा बंद हो चुका था। ये क्या हो रहा है, वो दिल में कहता है, लेकिन फिर भी इस खौफ को दिल में छुपाने की कोशिश करता है। अगली रात हसन फिर से मुर्दा खाने में था, मगर अब वो पहले से ज़्यादा बेचैन था। इसका दिल किसी गहरे खौफ में डूबा हुआ था। रात का सन्नाटा और मुर्दा खाने की सर्द फिजा इसे और ज़्यादा खौफ में मुब्तला कर रही थी। वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होता है और फिर एक तबाह हाल कमरे में दाखिल होता है। इसी दौरान इसकी नज़र एक और ताबूत पर पड़ती है जो हरकत कर रहा था। हसन की आंखें फट जाती हैं। ताबूत आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ से दूसरी तरफ सिरक रहा था, जैसे कोई शख्स इसके अंदर मौजूद हो। हसन की ज़ुबान जैसे खुश्क हो जाती है और वो ताबूत की तरफ कदम बढ़ाता है। जैसे ही वो इस ताबूत के करीब पहुंचता है, अचानक इसमें एक खून आलूद हाथ बाहर आता है और इसके साथ एक गहरी आवाज़ आती है, तुम्हारे साथ क्या करना है? हसन का दम घुटने लगता है। इसका दिल बेकाबू हो जाता है और इसके जिस्म पर पसीने के कतरे फूट पड़ते हैं। इसका दिमाग सोचने से कासिर होता है और वो खौफ के आलम में तेज़ी से दरवाजे की तरफ दौड़ता है, मगर जब वो दरवाजे तक पहुंचता है, दरवाज़ा फौरन बंद हो जाता है। हसन इस खौफनाक हालत में बेकाबू होकर दरवाज़ा धकेलता है, मगर वो नहीं खुलता। इसी लम्हे ताबूत से एक भयानक हंसी सुनाई देती है। हसन का सांस रुक जाता है। दरवाजे के करीब खड़े खड़े इसकी नज़र दोबारा ताबूत की तरफ जाती है और फिर अचानक वो ताबूत पूरी तरह खुल जाता है और इसमें से एक इंसान नुमा शक्ल बाहर आती है। ये शक्ल एक मुर्दा की थी जो खून से लथपथ था और इसके चेहरे पर एक अजीब सी शैतानी मुस्कुराहट थी। हसन, तुम्हारी तकदीर अब मेरे हाथ में है, वो शख्स गहरी आवाज़ में बोलता है। हसन का दिल तेज धड़क रहा होता है। इसके कदम बेख्तियार पीछे की तरफ बढ़ते हैं और इस शख्स की आंखों में एक खौफनाक चमक देखता है, जैसे वो अब इसका खून पीकर अपनी ताकत बढ़ाने वाला हो। वो शख्स ताबूत से बाहर आकर हसन के सामने आ जाता है और इसे अपने करीब खींचने लगता है।
تمہارا دماغ بھی اب میرے قبضے میں ہے حسان، اب تم یہاں سے نہیں جا سکتے، وہ شخص کہتا ہے اور حسان کی طرف بڑھتا ہے۔ حسان بے بسی کے عالم میں دروازہ کھولنے کی کوشش کرتا ہے مگر وہ دروازہ اب بھی نہیں کھول پاتا۔ اس کے جسم کا خون جیسے منجمد ہو چکا تھا اور اس کی سانسیں گھٹنے لگتی ہیں۔ حسان کی حالت اتنی بدتر ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بے ہوش ہونے سے روک نہیں پاتا۔ اس کا جسم بالکل بے حس ہو جاتا ہے اور وہ گر کر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ اگلے دن ہسپتال کے عملے نے مردہ خانے میں حسان کو بے ہوش پایا۔ اس کے جسم پر عجیب و غریب نشان تھے اور اس کی آنکھوں میں خون آلود چمک تھی۔ حسان اس کے بعد مکمل طور پر خاموش ہو گیا تھا۔ اس کی حالت اس قدر غیر معمولی ہو چکی تھی کہ وہ کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ چند دن بعد حسان مکمل طور پر غائب ہو جاتا ہے۔ اس کی لاش کبھی نہیں ملتی اور نہ ہی کسی نے اسے دوبارہ دیکھا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ وہ اب اس شیطانی شخص کا حصہ بن چکا ہے اور اس کی روح مردہ خانے کے اندھیروں میں قید ہو چکی ہے۔ مردہ خانے کی پر اسراریت آج بھی برقرار ہے۔ کوئی نہیں جانتا وہاں کیا ہے، لیکن لوگ اب بھی اس جگہ سے ڈرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ رات کے وقت اگر آپ مردہ خانے کے قریب جائیں تو آپ کو حسان کی آواز سنائی دے گی جو آپ کو بتائے گی کہ اس جگہ سے بچ کر نکلنا ممکن نہیں ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔